को जतन बचवन मन आमरिना लगे सर्व बाहर सती आमें चिपके ए कथा में तिसाल बगी नेंडा तहायना दराय फगुन को नंगे तंगिन तहायना आपे आतो कुल्हे मुचट रहे नवा बहू लेका सजाव कते हिजो दिन में तीरे से चुड़ी जंगारे छम छम पाइजन जाले का तीन नवा बहू कुड़ी लेकर निये गया उन्हें हिलो नहर ममायाम ते तला होरा सिरिंग टूटे दमा जाय जुग लगे अपनार मिया इना जीवन रे